हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू बैक। आज हम बच्चों को करवाने वाले हैं इंग्लिश अल्फाबेट के फोनेटिक साउंड। फोनेटिक साउंड होते हैं जैसे इंग्लिश के जो अल्फाबेट हैं ABC, उनकी आवाज क्या, वो कौन से अक्षर की आवाज निकालते हैं। जैसे हिंदी में वो कौन सी आवाज निकालते हैं, जैसे ए की आवाज निकालता है, बी ब, सी क। ये हम बच्चों को करवाने वाले हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ए साउंड ए एप्पल। बी साउंड बी बॉल। सी साउंड सी कैट। डी साउंड डी डक। ई साउंड ए एलिफेंट। F sound f fish. G sound g grapes. H sound h house. I sound e igloo. J sound j jug. K sound k kite. L sound l lion. M sound m monkey. N sound n nose. O sound o owl. P sound p panda. Q sound q queen. R sound r rat. S sound s sun. T sound turtles. U sound umbrella. V sound volcano. W sound wolf. X sound X sound X yellow phone. Y sound Y yo-yo. Y yo-yo. Z sound Z sound zip. चलिए एक बार फिर से रिपीट करते हैं। ए बी ब सी क डी ड ई ए F G H I J K L M N O P P
क्यू क्व आर र एस स टी ट यू अ वी व डब्ल्यू एक्स वाई जेड चलिए फिर से रिपीट करते हैं। लेट्स रिपीट इट। ए एप्पल बी बॉल बॉल सी कैट डी डक E a elephant F for fish G grapes H house I igloo J jug K kite L lion M monkey N nose O owl P panda Q queen R rat S sun T turtles U umbrella V volcano W wolf X yellow phone Y yo-yo Z zip Thank you for watching.